तो यार मैं लेके आ गया हूँ आप सभी का डिमांड वीडियो कावासाकी निंजा H2R वर्सेस सुजुकी हायाबुसा इन एग्जॉस्ट साउंड में। तो यार आप सभी तो जानते होंगे कि कावासाकी निंजा H2R की एग्जॉस्ट कितना पावरफुल है, क्योंकि ये बाइक जो है दुनिया का सबसे पावरफुल बाइक। और यार एक तरफ है हायाबुसा जो बाइक से ज्यादा एक मॉन्स्टर की तरह दिखता है। तो खैर यार अपनी कावासाकी निंजा H2R भी किसी से कम नहीं है, लेकिन यार आप प्रॉमिस करो कि आपकी फेवरेट बाइक की साउंड लाउड रहेगा तो आप वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लोगे। तो यार फिर देर नहीं करते हैं, चलिए शुरू करते हैं।